मसीह ने किलो का दर्द सहा, वैसा ही दर्द वैसी ही तपस्या करके सैनिक को वो वर्दी प्राप्त हुई। अंबेडकर ने अपनी कलम चलाई और भारत का संविधान लिखा। वर्षों की उसने भी तपस्या की, वैसी ही तपस्या सैनिक ने की और वर्दी प्राप्त की। बुद्ध ने अपनी एकाग्रता दिखाई और उस एकाग्रता से सारा लक्ष्य हासिल किया और पूरे जगत में बुद्ध का नाम किया। वैसे ही एक सैनिक भी उसी एकाग्रता का इस्तेमाल करता है और वर्दी पहन के दुश्मन पे एकाग्रता से गोलियों की बारिश करता है। तो ये पंक्तियां हैं कि जिस वर्दी को पहन फौजी ने टैंक के टैंक उड़ा दिए, जिस वर्दी को पहन फौजी ने टैंक के टैंक उड़ा दिए, जिस वर्दी को पहन रहे शैतान सिंह ने, जिस वर्दी को पहन रहे शैतान सिंह के मत वाले, शीर्ष कटा हेमराज का जिस वर्दी की शान बना, शीर्ष कटा हेमराज का जिस वर्दी की शान बना, जिस वर्दी के पौरुष के पीरो सिंह की पहचान बना, जिस वर्दी के पौरुष के पीरो सिंह की पहचान बना। उन्नी कृष्णन जिस वर्दी से, उन्नी कृष्णन जिस वर्दी से दुश्मनों को दहाड़ गए, उन्नी कृष्णन जिस वर्दी से दुश्मनों को दहाड़ गए और सौरभ सिंह करगिल पर जिस वर्दी से प्रहार कर गए। अपनी माँ की गोद छोड़कर, अपनी माँ की गोद छोड़कर धरती माँ के लाल बने, अपनी माँ की गोद छोड़कर धरती माँ के लाल बने। ये वो दीवाने हैं जो रण में महाकाल बने, ये वो दीवाने हैं हमारे सैनिक जो रण में महाकाल बने। अरे खरपतवारे क्या समझेंगे, अरे खरपतवारे क्या समझेंगे बरगद की ऊंचाई को, खरपतवारे क्या समझेंगे बरगद की ऊंचाई को। 2 गज कफन तिरंगा लेकर, 2 गज कफन तिरंगा लेकर स्वाभिमान की ढाल बने। ये वो रण के मतवाले हैं जो रण में महाकाल बने। आगे का कविता का दृश्य इस प्रकार का है कि इंडिया इज अ कंट्री, इंडिया इज अ कंट्री वेयर भारत इज कॉल्ड माँ, इंडिया इज अ लैंड वेयर भारत इज कॉल्ड माँ एंड वेयर फौजी इज कॉल्ड माँ का बेटा। तो उसी माँ का बेटा, वही माँ का बेटा भारत की रक्षा करता है और वो भारत की सेना दुनिया की सबसे अलग सेना है। तो उसी के लिए ये पंक्तियां हैं कि अमेरिका डॉलर पर कूदे, अमेरिका डॉलर पर कूदे, गोरे कूदे शासन पर, अमेरिका डॉलर पर कूदे, गोरे कूदे शासन पर, चीनी तकनीकी दम लाए जापानी भाषण पर। अमेरिका डॉलर पर कूदे, गोरे कूदे शासन पर, चीनी तकनीकी दम लाए जापानी कूदे भाषण पर। खाड़ी तेल कुओं पर खुश है और रशिया राशन पर जो गहरे गड्ढों में भी, पर जो गहरे गड्ढों में भी प्रिंस को खोद कर लाए, पर जो गहरे गड्ढों में भी प्रिंस बचाकर लाते हैं। केदारनाथ की विपदा में वो देवदूत बन जाते हैं, वो भारत के सैनिक कहलाते हैं, वो भारत के सैनिक कहलाते हैं। और आगे की पंक्ति है, दुनिया वालों से मेरा तो बस इतना ही कहना है, दुनिया वालों से मेरा तो बस इतना ही कहना है, इन हिंदुस्तानी शेरों का अब कोई प्रमाण नहीं देना है। दुनिया वालों से मेरा तो बस इतना ही कहना है, एक पल भी अगर तुम सैनिक बन जाओगे तो शायद तुम जान पाओगे, एक पल भी अगर तुम सैनिक बन जाओगे तो शायद जान पाओगे। इस दुनिया में सबसे अच्छी भारत की सेना है, इस दुनिया में सबसे अच्छी भारत की सेना है। और आगे की कविता कुछ इस तरह से है कि एक सैनिक जब वो शहादत को प्राप्त करता है तो उसके लिए वो ये अपने विचार मन में लाता है कि अगर मैं मर जाऊं और मैं हिंदू हूं तो मुझे जलाना मत, अगर मैं मर जाऊं मैं मुस्लिम हूं मुझे दफनाना मत, अगर मैं मर जाऊं मैं ईसाई हूं तो मुझे कॉफिन में दफनाना मत। वो कहता है कि चाहे खबर न बन पाए अखबारों की, चाहे खबर न बन पाए अखबारों की, मिल पाए ना सलामियां हथियारों की, चाहे प्राण दान का कोई दिवस न बने, ना पूजन हो ना गीतों में ढाले जाए, ना कंठों से वंदन हो ना गीतों में ढाले जाए, ना कंठों से वंदन हो। चाहे मेरी प्रतिमा ना फिर मिले चौराहों पर, चाहे मेरी प्रतिमा ना फिर मिले चौराहों पर, चाहे ना किस्मत की आंखों से आंसू की
धारे बहे चाहे ना किस्मत की आंखों से, आंसू की धारे बहे ये जहरीला घूंट कसम से, ये जहरीला घूंट कसम से हंस करके पी जाऊंगा। मैं भारत का सैनिक हूँ, मेरी लाश को मिले तिरंगा मरकर भी जी जाऊंगा। मेरी लाश को मिले तिरंगा मरकर भी जी जाऊंगा। उसकी इच्छा है कि उसे दफनाना नहीं है, जलाना नहीं है, कॉफिन में गाड़ना नहीं है। मैं भारत का सैनिक हूँ, मेरी लाश को मिले तिरंगा मरकर भी जी जाऊंगा। आगे वो सैनिक कहता है कि जब उसने फौज में दाखिला लिया था तो उसने बस एक ही चीज़ याद रखी, भारत की सरहदों की रक्षा करना। बाकी सारी चीज़ें वो भूल गया, जितने रिश्तेदार थे, जितने दोस्त थे, जितने नाते थे, सब वो भुला गया और उसे बस एक ही चीज़ अपने दिमाग में रही कि भारत की सेना। तो हेलो, उसी के लिए पंक्तियाँ हैं। हमने मर्जी से पहना है वतन परस्ती का बाना, हमने मर्जी से पहना है वतन परस्ती का बाना, हमने धड़कन से गाया है सरहद पिक की रक्षा का गाना। हमने मर्जी से पहना है वतन परस्ती का बाना, हमने धड़कन से गाया है सरहद की रक्षा का गाना। तो निगरानी की चौकस में आंखें अश्रों की धारे भूली, तो निगरानी की चौकस में आंखें अक्षरों की धारे भूली।